सर आप कमीन सर। आप कमीन नहीं होता है, मैं आई कमीन होता है। बैठ जाओ। चलो जल्दी जल्दी बुक निकालो दोनों। हाथ में लो ना, उसको खोलो। सामने रख दिया। चलो दोनों बताओ, मंकी को हिंदी में क्या बोलते हैं? सर बंदर कहते। किताब में देखकर बोला ना तूने। रुक, मैं वहीं आया। अरे नहीं सर, कसम से मैंने किताब में नहीं देखा। अच्छा, झूठ बोल रही है। फिर कहाँ देख के बोला तूने? सर मैंने तो